ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. सालाबादप्रमाणे यावर्षी सुद्धा गुरु अर्जुनदेव महाराज यांच्या प्रकाशोत्सव निमित्ताने उलासनगर शहरात नानकशाही लंगरचं आयोजन करण्यात आलो होतं. यावी संपूर्ण शहरात भव्य दिव्य मिरवणूक काढण्यात आली होती. या कार्यक्रमाचं आयोजन अजित सिंग लबाणा आणि गुरदीप सिंग यांच्या माध्यमातून करण्यात आलं या नानकशाही लंगर मध्य मोटा संख्य ने शहर नागरिक राजकीय पदाधिकारी भक्तगण सहभागी अर्जन देव साहेब पंचम पातशाह जिसका आज प्रकाश उत्सव है इस एरिया में इस गुरुद्वारे को बन के सत्ताईस साल हो गए अंदर सोनार हाल के यहाँ पर बना हुआ है गुरुद्वारा गुरु अर्जन देव के नाम पे ही। और ये जो गुरु का जन्मदिन मनाते हम लोग सत्ताईस साल से चल रहा है सत्ताईस साल से ये गुरु के जन्मदिन पे मेला लगता रहता है उल्लास नगर के सभी शहरवासी आजू बाजू वाले पहाड़े वाले सब आके गुरु के नंगर का लाभ लेते हैं और यहाँ पर गुरु की खुशियाँ मनाते हैं शाम को 28 तारीख को अखंड पाठ साहब रखा गया है और तीस तारीख को शाम को गुरुद्वारे में अखंड पाठ का भोग साहब है आठ बजे आठ बजे के बाद दस बजे तक कथा कीर्तन नगर कीर्तन सब होगा इसमें पूरे शहरवासियों को हमारी हाथ जोड़ के बेनती है लबाना परिवार के तरफ से आप आइए सत्संग का लाभ लीजिए और गुरु का दंगर भी खाइए बोले सोनिहार आज पांचवी पातशाही श्री गुरु अर्जन देव महाराज जी का प्रकाश उत्सव है और गुरु के सभी सेवाधारी और एक नंबर के सभी गुरुद्वारे के सेवाधारी सभी, सभी ने मिलकर गुरु अर्जन देव पालानी के सभी लोगों ने मिलकर लंगर का आयोजन किया है और हर साल इसी तरह लंगर यहाँ पर लगता रहता है और नगर वासी सभी लंगर का लाभ उठाते हैं और इस प्रकाश उत्सव में सभी शहर के नगर सेवक हमारे पत्रकार भाई और व्यापारी भाई हमारे सभी आते हैं और आमदार श्री कुमार जी भी हाजिरी लगाते हैं और सेवा भी करते हैं और मैं यही गुरु से प्रार्थना करूंगा की नगर में हमेशा खुशहाली शाही रहे वाहगुरुजी का खालसा वायगुरुजी आकाशाने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा